अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अनदर व्लॉग। आज कंस्ट्रक्शन व्लॉग मेरे मामू के घर से स्टार्ट हो रहा है भाई लोग, क्योंकि यार रात को मैंने यहीं पे स्टे किया है, क्योंकि जैसे मंसेरा वापस आए हैं रात होगी जैसे आपने पिछले व्लॉग में देखा। और आज हम यहाँ से वापस रिटर्न करके चलने वाले हैं कहीं घूमने फिरने, और हरिपुर में काफ़ी ज़्यादा गाड़ी का काम है। जैसे कि मैंने आपको कल पिछले व्लॉग में बताया था कि भाई ये बीमारी है, ये टायर आज न्यू इसका लगाएंगे इंशाल्लाह। और भी इस तरह 2-3 काम थे, डंडी ख़राब हो गई तो ये भी चेंज मतलब ऊपर उतार के नहीं लगाई है। तो ये उस तरफ वाली अच्छी, ये अच्छी है, उस तरफ वाली टूटी हुई है, वो भी आपको दिखाता हूँ, ये भी चेंज होगी। ये तो अंदर बैठते हैं, एसी लगा हुआ है, फिर बताता हूँ। अभी मैं इसे बड़े मुश्किल से खोलता हूँ, ये देखना ऐसे करके, अभी खोल ही नहीं रहा, ऐसे करके फुल ऐसे उठाता हूँ फिर खुलती है ये। तो फिर मैं अंदर आता हूँ, तो अभी एसी लगा हुआ है, बड़ा मज़े का सिस्टम है अंदर बना हुआ है। तो खैर यार चलते हैं, आज एक काम है ज़रूरी वो करना है, और अभी घर से लेके चल रहा हूँ कहीं, मैं कह रहे कहीं काम है तो मैं लेके चलो, मैंने कहा ठीक है आज मैं लेके चलता हूँ। अभी जी मैं पहुँच आया हूँ इस वक्त हरिपुर में। अभी चल के जो इस गाड़ी का स्टेपनी है वो भी चलाते हैं, बाकी जो काम है वो भी करते हैं। अभी कुछ भाई मुझे मिले हैं जैसे कि ये हैं और ये पीछे बैठे हुए हैं, इनको मैंने उठाया ऊपर से और नीचे उतार के फिर मैं वापस जाऊँगा गाड़ी के जो काम है करेंगे। आज रंग भी शायद करवा लें, देखते हैं। लाइक सब्सक्राइब। A few inches later, ये चेंज हो गई और ये नए बज लग गई है, तो ये चेंज हो रही है। और तब तक हम चल के कुछ चीज़ें सारों ने कहा भाई चीज़ें पकड़ के लेके आओ, हम चीज़ें पकड़ के लाते हैं। तो ये पकड़ी हैं शायदार मकैनिक जो सेंटर है ना जिसमें गाड़ी खड़ी करवा रहा है, उसने कहा भाई मेरे लिए लाओ, तो ये पकड़ा है। और दही पकड़ेंगे इधर आके एक दुकान से, दही पकड़ के तो फटाफट से निकलते हैं। ये दुकान है, दही पकड़ते हैं इधर से, दही चाचू दे दें और अब निकलते हैं, चलते हैं। ये मैं जा रहा हूँ जहाज चौक की तरफ। पहले तो जहाज चौक जाऊँगा, जहाज चौक से फिर सीधा तीर हरिपुर की ओर जाऊँगा। बाइक लिया हुआ है, फ्रेंड है मेरे अतीक नाम है, वापस जाकर मिलवा भी दूँगा, लाभ का गाड़ियों के लाभ का काम करते हैं। और उसके बाद यार गाड़ी का थोड़ा प्रॉब्लम है, वो टायर चेंज करवाएंगे, तो अभी टायर का जहाँ पता करते हैं फिर बताता हूँ आपको। मिलता हूँ, लाइक शेयर करना कर दिया करना यार, कुछ हो जाता है आपका। तो बाइक की सारी बहुत अच्छी है यार गाड़ी से। 6.5 hours later. घर गया था, घर से वापस आए, बड़े काम थे, लेकिन यार मोबाइल ऑफ करना यार, व्लॉग नहीं आ सके। तो अभी यार CNG डलवाने का वक्त आ गया, हमने कहा क्यों ना CNG डलवा ली जाए, तो डलवाने आए हैं इन भाई से। तो डलवाने के बाद भाई हमारे पता नहीं ये हमारे बहुत अच्छे भाई हैं, तो ये डलवाते हैं CNG, डलवा के फिर चलते हैं फटाफट से हरिपुर के लिए। बड़े काम पड़े हुए करेंगे जाके, तो निकलते हैं, चलते हैं, मिलते हैं आपको। अभी घर जाना है मामू के, तो क्या सुबह हमने काम पे जाने में कहा चल निकलेंगे, चलेंगे, मज़ा आने वाले। लाइक करते तो नेक्स्ट मिलते हैं कल इसी व्लॉग में। A few moments later, the next day, later. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अनदर व्लॉग। आज दूसरा दिन है जी, टुडे व्लॉग है ये। तो गाड़ी मामू के घर में खड़ी है, और कल स्टेपनी जैसे कि नहीं लगा सका, बड़ा बिजी था, रात को दोस्त आ गए, उनके साथ को खाने भी नहीं चला गया, तो इसी तरह टाइम गुजर चुका है। और अभी जाने वाले हैं खलाबाद टाउनशिप, डॉक्टर साहब हैं उनके पास, गाड़ी में जाना है, उनको लेके चलूँगा गाड़ी पे। तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, फटाफट निकालते हैं, पीछे लेके जाते हैं। तो यहाँ पे रात को मेरा 2 दफ़ा टायर अंदर गया है इसके, और रिम सारा ख़राब हो चुका है, देख सकते हैं। ये रिम ख़राब हो गया, यहाँ से ही ख़राब हो गया, और ज़्यादा ख़राब ये हुआ है, ये देखें, ये ख़राब हो गया। और पीछे वाला जो है ना वो भी गया था, है वो तो सादा रिम है ना, उसका कुछ चक्कर इतना नहीं है क्योंकि स्टेप नहीं लगी हुई है ना, तो ये चक्कर है। तो खैर यार ये मसले चलते रहेंगे। लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो यार, मेरा इरादा बन रहा है जल्द मैं अपनी ज़ुबान में जो है ना वो व्लॉगिंग करूं, तो इंशाल्लाह करूँगा। क्यों मुर्गे क्या हाल है, तो इसी तरह मेरा इरादा बन रहा है कि मैं अपनी ज़ुबान में व्लॉगिंग करूं, तो जल्द शायद मैं अपनी ज़ुबान में व्लॉगिंग करने लग जाऊँ। तो आप सबको तो पता है मेरी ज़ुबान कौन सी, क्योंकि जितने सब्सक्राइबर हैं मेरे वो हज़ारे के ही और जानते हैं मेरी सारी आवाज़ को। कुछ लोग जो है ना वो राउल पे नहीं के होंगे, तो ये चक्कर है। तो खैर भाई लोग मिलते हैं, चलते हैं। आपको लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कर दिया करो, सब्सक्राइब बटन गाड़ के रख दिया करो। मैं कैमरा जूम कर रहा हूँ, ये जा रहा है।
जाते हैं ऐसे हेलीकॉप्टर, ये छोटे से तो बहुत हम जो है ना इसको एंजॉय करते हैं। नेचुरल ब्यूटी ऑफ पाकिस्तान। बाईपास पे अभी चढ़ने वाले हैं और सीधा अपनी मंजिल की ओर। 15 minutes later. भाई लोग और डॉक्टर के पास चलते हैं, चेकअप करवाते हैं। ये इसको चेकअप का ये आया नहीं चेकअप वाला ना, निकलते हैं सीधा आगे। ये जी अभी हम ज़रा गए थे डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने कहा भाई टाइम लगेगा, तो हम तरबीला के लिए निकल आए। तो ज़रा यहाँ पे एंजॉय करते हैं और आपको दिखाते हैं। आज पानी नीचे ऊपर है। ये तरबीला डैम पे, तो भाई ये गंदगी शंदगी जो है ना इग्नोर करो भाई, ठीक है ना, ये इग्नोर करो। तरबीला डैम में ये सारा इग्नोर करो। तो ये तरबीला डैम पे यार ये पता है क्या, साइड पे जब पानी आता है ना ये गंदगी आ जाती है, तो इसको इग्नोर करो। बाकी दरमियान में पानी इसका इतना साफ़ है, लोग पीते हैं। हम पानी पार गए थे, मेरे पास शायद वीडियो पड़ी हो, तो यार ये बड़ा अच्छी हवा चल रही है। जैसे मुझे आप देख सकते हो बालों को भी, हवा बड़ी मज़े की चल रही है पानी के पास। आपको तो पता होगा जब पानी के पास जाता है इंसान, बहुत ठंडी सी हवा चल रही होती है, खुला मैदान होता है। तो रुको जरा सबर करो। तो ये चक्कर है। तो खैर ये गंदगी शंदगी इसी वजह से होती है, पानी जब साइड पर आता है गंदगी साथ आ जाती है ना, तो इसको इग्नोर करो, बाकी इंजॉय करो। अभी बोट पे देखते हैं अगर साथ होता बन जाए हमारा, तो पार सामने भी जाते हैं, चक्कर लगा के आते हैं। चलते चलते उधर से इधर आ चुके हैं, यहाँ फिर पानी कुछ साफ है। भाई कच्चा मच्छर इग्नोर करो। ये देखो यार पठान कितनी मेहनत करते हैं यार, देखो ये उठा के लाते हैं ये पानी से, और यहाँ पे धूप पे इसको भी खुश करके दिखाते हैं। गुरबत है ना यार, अल्लाह ताला जिनको साथ दी इन गरीबों का ख़ास ख्याल रखो यार। ये देख सकते हो सारा इलाका है। अभी खान जी ये हमारा इलाका अदाराजीपुर, ये तरबीला डैम पे बहुत दूर तक यार, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम पे तरबीला डैम, तो वाकई बहुत बड़ा और बहुत ज़्यादा गहराई है इसकी यार। तो यार अभी निकलते हैं, चलते हैं, चल के खलाबाट में यू होटल है, और चल के कुछ खाते पीते हैं और इन्जॉय करते हैं। और आप भी इन्जॉय करना। और इसको डॉक्टर के पास लेके आए थे, ये लड़के मेरे मामू को बेटे, ये मेरे मामू को बेटे के बाद शू करके भाई लोग अभी गाड़ी यार फंस चुकी थी बहुत सख्त। ये देखा सारा कीचड़ कीचड़ हो गई है, और फंसी कहाँ है ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। बड़ा खतरनाक किस्म की फंसी है यार। ये देखा है इस तरफ से इधर और इधर, बड़ा ज़ोर से मैंने निकाली है, तो फंस गई थी इस जगह पे गहराई में। तो पीछे बात करके फिर फुल स्पीड में की है आगे। तो यार ये एक जगह है खूबसूरत सी, दिखाते हैं आपको। ये देखो कितना खूबसूरत सा पानी से है, ये एंजॉय करने की जगह है, बड़ा मज़े का सिस्टम है। समीउल्लाह खान और बाबा नवाज और अख्तर नवाज का डेरा है ये वाला, और ये मेन चौक इसको बोलते हैं, फारा चौक। यार एक ज़रूरी काम था, ये मेरे मामू के बेटे का बाइक है, तो आए थे, रंगीला रोड है, और गाड़ी मैंने मार दिया यार, बिल्कुल दिखाता हूँ एक मिनट। गाड़ी मैंने मार दी, बड़ी सफल लगी है, इस साइड से ही लगी है देखें। तो बाहर निकाल के फिर दिखाता हूँ, बहुत मुश्किल है निकालना भी। ये जी कोका रहना, आगे मुझे नहीं पता। अभी वापसी हुई है हमारी, मामू के घर से निकला हूँ और चल रहा हूँ रिपोर्ट के लिए, और ठूस रहा मैं चॉकलेट ठूस रहा हूँ मैं। तो अभी निकलते हैं यार, ये चीज़ लगाते हैं, टाइम बहुत शार्ट है यार, बड़ा टाइम शार्ट हो रहा है, बहुत ज़रूरी काम है मेरी पब्लिक। ऐसे ला के अब निकलते हैं, चलते हैं, मिलते हैं। 2 hours later. ये हमारा इलाका, अभी चल के जा रहे हैं यार, बड़ी रश है और बड़ी गर्मी है। यही है कि हमें इसी के अंदर अल्लाह का शुक्र है कि भाई अल्लाह ने इस काबिल किया कि हम थोड़ा सा इजी सफ़र कर सकें, थोड़ा थोड़ा एक मुश्किलात को दूर करें। जिस साल में रखे मैं साल में बहुत खुश हूँ, बस आपका जितना शुक्र अदा करूँ कम है, और आप सब लोग अल्लाह का शुक्र अदा करो जिस हाल में भी हो, ख़राब है हाल तक भी, और आप जब शुक्र अदा करते हैं तो अल्लाह ताला आपको नवाजते हैं। ये बात तो जल्द व्लॉगिंग, ये अगला व्लॉग मेरा उर्दू का होगा, उसके अगला व्लॉग इनको से स्टार्ट होगा इंशाअल्लाह, ठीक है ना। आने वाला व्लॉग उर्दू का ही होगा, मैं अगले व्लॉग में बता दूँ भाई। इसके बाद जो आने वाला व्लॉग है वो इनको है, उसके बाद मुकम्मल वो मैं जो है ना इनको मैं बात करूँगा मुकम्मल, ठीक है।
ये चक्कर है। तो अभी आज चलते हैं, चल के टायर की स्टेपनी लगी हुई है वहाँ पे, रिम और टायर न्यू लगाते हैं और फिर मिलता हूँ। ये शॉप है इधर, और साथ ही ये बोतल भी मंगवाई है। ये उस्ताद हैं जो टायर लगा के दे रहे हैं। क्यों उस्ताद क्या हाल है? ठीक है उस्ताद। हाँ ठीक, कह रहे हैं बोतल पीते हैं, बोतल मंगवाई है। और अभी बिरयानी भी ऑर्डर की है, बिरयानी लेके आ रहे हैं। बिरयानी कह रहे हैं ख़त्म हो गई। अब कौन सी करा क्या बताएंगे? और कुछ भी नहीं, छोड़ दो। जी जी, बिरयानी हमारी किस्मत ख़राब है ही नहीं, ये चक्कर है। तो खैर देखते हैं। नहीं है यार, तो बिरयानी लेके आ चुके हैं। ये बिरयानी मिल नहीं रही थी तो काफ़ी जाट चौक पे आ गए हैं। मैं उस्ताद कहने मैंने भी खाना नहीं खाया, और मुझे लगा भाई क्यों नहीं खाना खाते हैं, रात भी हमारे लिए लाया है। तो बोतल पहले ली है, मैंने कहा पहले बोतल पीते हैं, बोतल ये नीचे पड़ी हुई है। तो फिर मैंने कहा यार बिरयानी जाग खाते हैं कहीं से, तो हल्का हल्का टेस्ट मारते हैं, बिरयानी खाते हैं। लाइक सब्सक्राइब शेयर करो, आपने खानी है तो सच बिस्मिल्लाह आएँ और खाएँ इंशाल्लाह। रिकमेंड करें जितनी खानी है मेरे भाई को, मैं अपने भाइयों को खिलाऊँगा। शॉप है, इनसे टायर है, कह रहे हैं थोड़ा यूज़ है तो न्यू भी मिलते हैं। ये टायर शेयर का पता करते हो, टायर लेते हैं इनसे, ये टायर और जाके लगवाते हैं। ये टायर से पता करते हैं मिल जाए तो करवा लें यार, सर्विस लगाते हैं। तो बाकी ये टायर लग चुके हैं, ये देख सकते हैं टायर लगा दिए फाइनली, काफ़ी दिनों के बाद जाके मेहनत करने के बाद। वॉश नहीं, गाड़ी को कहीं देख चले गए हैं भाई हैं साथ, मतलब कि ये टायर वाले हैं ना, गाड़ी चेक करते हैं, कह रहे हम चेक करते हैं। तो आगे ले गए हैं, ये ट्रक आने के पास ये हवा वगैरह डालते हैं ना ये। अब इनसे गाड़ी स्टार्ट बंद हो गई है, स्टार्ट नहीं हो रही। तो फिर आते हैं, फिर चलते हैं। अभी दुआस कर रहे हैं पीछे, गाड़ी बड़ा मज़ा कर रही है चलती है। शॉर्ट है, शॉर्ट भाई लोग शॉर्ट है घर वाले, ऐसे चलाऊँ। तो ये टॉमी ये घूम रहा है, देखा है मारूंगा मैं, नहीं सुन रहा, बात नहीं सुन रहा टॉमी आज। तो खैर यार यहाँ से निकलते हैं और चलते हैं मजबूर की और बहुत सारे काम पड़े हुए हैं यार, बहुत सारे काम वो कर लेते हैं। अभी खानपुर के लिए निकलेंगे, मजबूर एक काम है ज़रूरी, वो करवा के उसके बाद इसमें CNG रिफिल करते हैं और उसके बाद निकलते हैं आगे हम अपनी मंजिल की ओर। तो मिलता हूँ आपको भी थोड़ी देर के बाद, तब तक के लिए मेरी पब्लिक अस्सलाम वालेकुम। और यहाँ पे अभी मुझसे गाड़ी जो है ना इस खड्डे में उतर गई थी। ये खड्डा नज़र आ रहा है ना, ये घास था नज़र नहीं आया ना, ये जगह में आ गिरी है। क्या सीन है। फिर वापस मुश्किल से निकाली अगला टायर, नहीं ये बच गई, बम्पर शम्पर बच गया। तो पार्किंग के पैसे देते हैं और निकलते हैं फिर आगे अपने ठीक है, पार्किंग में पैसे दे दिए। अब निकलते हैं हरीपुर की ओर। तो जो काम है वो फाइनल करते हैं, तो मिलते हैं आपको। तब तक के लिए पब्लिक लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दिया करो ना यार, तो नहीं होता है क्या जाता है यार, कर दो ना यार। ऑयल चेंज करवाने, तो ये शेल वाला डाल लेते हैं, शेल वाला। इसके अलावा कोई और अच्छा सा डालते हैं। तो 3 लीटर आता है, 3.5 आता है बड़ा नहीं 3 लीटर अच्छा ठीक हो गया, 3 लीटर आएगा क्या, 3 लीटर ऑयल डलवाते हैं। तो खैर निकलते हैं फिर। तो वो तो हो गया, उसके बाद ये स्पीकर वाला एक काम रहता था, ये काम करवाना है। स्पीकर बोलते नहीं है, तो आपको पता ना कि हमसे गाड़ी स्पीकरों के बगैर चलती नहीं है जब तक म्यूज़िक ना लगाओ। तो ये शलबाम के पास करवा रहे हैं, गाड़ी में लगे होंगे सेट करने में, तो सेट करवाते हैं फिर निकलते हैं। तो अभी हम चल के निकलने वाले हैं अपने बात के लिए, KFC पकड़ते हैं यार, दिल कर रहा बड़ा ज़ोरों का। और अभी चलते हैं KFC पकड़ते हैं जाके, KFC मज़ा आएगा। मेरे साथ कौन कौन है मैं आपको मिलवाता हूँ। मेरे साथ एक लड़का ये है, दूसरा ये है, ये 2 लड़के हैं साथ। मेरा मोबाइल तो बंद हो चुका है, लेकिन अभी इधर आ चुके हैं। तो अभी हम जा रहे हैं अपने बात से। मेरा अपना मोबाइल तो ऑफ हो गया, ये पड़ा हुआ है नीचे ये। तो अभी हम अपने बात, ये भाई का मोबाइल है इनका, तो व्लॉग बना रहा हूँ। तो यार बड़ा एंजॉय हो रहा है माशाल्लाह। तो यार आप भी जो है ना लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं करते यार, एंजॉय आप भी करो, मेरे व्लॉग को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दिया करो यार। अभी चलते हैं KFC पे, फिर आप मिलते हैं। तो यार रोड बड़ी ख़राब हो रखी है, ये छपरी गया है, छपरी समझो ना, ये बड़ा हरामी हो बेटा। छपरी गया है, ठीक है ना। तो यार मिलते हैं यार, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो।
बाबा के पास आ गए बाबा जी। भाई बाबा जी के पास आ गए। बाबा जी कहाँ से एंटर होंगे? बाबा जी समझे ना, बाबा जी KFC के पास आ गए। ये बाबा जी है, ठीक है। अभी ये अंदर चलते हैं यार, KFC में बाबा जी के पास आ चुके हैं। ये चक्कर है, जा KFC पकड़ते हैं, अंदर चलते हैं, दिखाते हैं आपको। ये अभी ओए हो राइस देखो भाई यार, मॉल चेक करो, छोड़ो बाकी चीज़ें अपनी जगह। अभी KFC का ऑर्डर देते हैं। भाई जाओ ना, ऑर्डर दो ना यार। भाई ऑर्डर दे, ऑर्डर देना यार, चले ना यार, ऑर्डर देते हैं फिर निकलते हैं यार। ऑर्डर हुआ है यार, हो रहा है भाई, ऑर्डर दिखाएं। ये हमारा ऑर्डर है, ये पकड़ा हुआ है सीधा, ऑर्डर दिया हुआ है, बस आता है ऑर्डर लेके। बाबा जी देख सकते हो, बाबा जी को, बाबा जी देख सकते हो ये चीज़ें, चिकन पिकन। बाबा जी मुझे दे दो, ये चीज़ है बाबा जी, ठीक है ना। आज हम आए हैं बाबा जी खाने, और बाबा जी खाने के बाद चलते हैं, रास्ते में ब्लॉग एंड कर देंगे। लाइक और सब्सक्राइब और शेयर किया करो, और आप निकलते हैं, चलते हैं भाई वापसी पे अपने बात से। ये देख सकते हैं कितने मतलब हाँ थोड़े भाई लोग अभी वापस चलने वाले हैं। अब आज लोग अभी मोटरवे पे होने वाले हैं, और यार करता हूँ ब्लॉग को भी एंड।